सो गाइस सबसे पहले करते हैं बॉक्स को ओपन। सो गाइस फाइनली बॉक्स ओपन होने जा रहा है। हो चुका है गाइस बॉक्स ओपन, और बॉक्स के अंदर हमें मिलता है ये एक ब्लैक बॉक्स और ओप्पो के ब्रांडिंग के साथ में एक सेक्शन दिखाई दे रहा है। तो देखते हैं गाइस इसके अंदर में क्या मिलता है। ये रहा गाइस ओप्पो का कवर। चलिए इसको निकाल के देखते हैं। भाई साहब काफ़ी ज़्यादा मस्त है गाइस, एकदम स्मूथ। चलिए इसको भी लगाते हैं फ़ोन में। ओ भाई साहब क्या लग रहा है। चलिए गाइस इसको ओपन करते हैं। और ये रहा गाइस ओप्पो का एक 80 वाट का चार्जर, और ये रहा उसका सी टाइप केबल, और ये उसका पिन इंजेक्टर। तो गाइस सारा हम जितना भी था उसको सब निकाल लिए हैं। चलिए अब इसको फ़ोन को करते हैं ओपन। और अब बात करते हैं डिज़ाइन की। और गाइस यह रहा ओप्पो फाइंड X9s का डिज़ाइन। यह सच में प्रीमियम लगता है। और गाइस फ़ोन ही नहीं, डब्बा भी काफ़ी प्रीमियम लग रहा है। और गाइस अगर डब्बा के साथ फ़ोन को देखोगे तो बहुत ही मस्त प्रीमियम फील होता है। और गाइस इस बार ओप्पो ने बहुत ही ज़्यादा अच्छा काम किया है। गाइस देख सकते हैं इसका 2 कलर वेरिएंट में आता है, और दोनों बहुत ही मस्त है गाइस। हाथ में पकड़ने और एकदम सॉलिड और फ्लैशिव वाली फीलिंग आती है। कैमरा मॉड्यूल का डिज़ाइन काफ़ी यूनिक है, और इसका फ्रेम भी काफ़ी स्लिक है। जैसे ही फ़ोन का स्क्रीन होता है सबसे पहले ध्यान जाता है इसका सुपर एमोलेड डिस्प्ले, और बेजल्स ना के बराबर हैं, और इसका रिफ्रेश रेट इतना स्मूथ है कि चलाने में मज़ा आ रहा है। स्क्रॉलिंग एकदम मक्खन जैसी और है। गाइस राइट साइड में मिलता है पावर का बटन एंड वॉल्यूम का, और ऊपर की साइड में मिल जाता है आई ब्लास्टर, और नीचे के साइड में आपको सिम ट्रे, यूएसबी पावर, स्पीकर ग्रिल और फ्रेमी फ़ोन। और अगर आप बैक साइड की बात करें तो बैक साइड में आपको पूरा क्लीन लेआउट मिलने वाला है। और अगर कैमरा सेक्शन की बात करें तो इसमें आपको मेन कैमरा 50 मेगापिक्सल का मिलने वाला है। टेलीफोटो भी 50 मेगापिक्सल का मिलने वाला है, और अल्ट्रा वाइड भी 50 मेगापिक्सल का कैमरा मिलने वाला है। और फ्रंट में मिलने वाला है और एक मिलने वाला है फ्लैश लाइट। चलिए अभी आपको लाइव कैमरा टेस्ट करके दिखाते हैं। और इसमें मिलने वाला है आपको 7025 का बैटरी है। और अगर परफॉर्मेंस की बात करें तो यहाँ पे आपको मीडियाटेक का डायमेंसिटी 9500S का चिपसेट यहाँ पे दिया गया है, और 12 GB रैम और LPDDR5X रैम, और स्टोरेज 2 अलग अलग वेरिएंट में है, एक 256 GB और एक यह 512 GB। और यहाँ पे आपको 6.59 इंच का एमोलेड डिस्प्ले मिलने वाला है। और अगर रेटिंग की बात करें तो इसमें आपको 120 हर्ट्ज़ का रेटिंग मिलने वाला है। और गाइस यहाँ पे आपको निट्स ब्राइटनेस 3600 निट्स की ब्राइटनेस मिलने वाली है। सो गाइस चलो मिलते हैं फिर से एक नए वीडियो में।